હેલો ફ્રેન્ડ્સ, આજના વિડીયોની અંદર જોઈએ ધોરણ 9 વિષય હિન્દી પાઠ 2 ન્યાય મંત્રી તેના નવનીતની પ્રશ્નોત્તરી અને વ્યાકરણની બધી જ સમજૂતી આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું. તો આ વિડીયોઝ થોડો મોટો હશે, તો તમે પ્રોપરલી જોશો તો તમને વિડીયોઝની અંદર બધી જ માહિતી મળી જશે. તો શરૂ કરીએ આજનો આ વિડીયો. તે પહેલાં જો તમે હજી સુધી અમારી આ ચેનલ સીડી એજ્યુકેશનને સબસ્ક્રાઈબ ન કરી હોય તો સબસ્ક્રાઈબ કરી તેના બેલ આઇકન ઉપર ક્લિક કરવાનું ન ભૂલશો. પ્રશ્ન પહેલો, નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર 5-6 વાક્યોમાં લખીએ. ફર્સ્ટ, સમ્રાટ અશોકે ન્યાયમંત્રી કી ખોજ કૈસે કી? ઉત્તર, અપને રાજ્ય કો અપરાધ મુક્ત કરને કે લીએ સમ્રાટ અશોક કો એક સુયોગ્ય ન્યાયમંત્રી કી આવશ્યકતા થી. ન્યાયમંત્રી કી ખોજ કે લીએ ઉન્હોને એક પરદેશી નવયુવક કા વેશ ધારણ કિયા. ઘૂમતે ઘૂમતે વે બ્રાહ્મણ શિશુપાલ કે યહાં પહોંચે. શિશુપાલ ન્યાય પ્રેમી થા. ન્યાય કિસે કહેતે હૈ યહ દિખાને કે લીએ ઉસે અવસર કી તલાશ થી. સમ્રાટ અશોકને ઉસે અવસર દિયા. હત્યા કા અપરાધ હોને પર શિશુપાલને નિપક્ષ વ્યવહાર કિયા. ઉસને સમ્રાટ કો મૃત્યુદંડ દેને કી ઘોષણા કી. ઉસકે ઇસ સાહસ કો ઓર નિપક્ષ વ્યવહાર સે સમ્રાટ પ્રસન્ન હો ગયે. ઇસ પ્રકાર સમ્રાટ અશોકને યહી ન્યાયમંત્રી કી ખોજ કી. પ્રશ્ન 2, સમ્રાટ અશોક કે ન્યાયમંત્રી કા પદ દેતે હુએ શિશુપાલ કો ક્યા દિયા? ઉત્તર, સમ્રાટ અશોકને શિશુપાલ કો અપને દરબાર મેં બુલાયા. ઉન્હોને શિશુપાલ સે કહા કે મેં આપકો ન્યાય કરને કા અવસર દેના ચાહતા હું. શિશુપાલ કી ઇસ અવસર કે લીએ તૈયાર થા. યહ જાનકર સમ્રાટને ઉને ન્યાયમંત્રી બનાયા ઓર પહેચાનને કે લીએ ઉસે રાજમુદ્રા દી. પ્રશ્ન 3, શિશુપાલ કે ન્યાયમંત્રી બનતે હી રાજ્ય મેં ન્યાય કે વિષય મેં ક્યા પરિવર્તન હુઆ? જવાબ, ન્યાયમંત્રી બનતે હી શિશુપાલને અપની કુશળતા કા પરિચય દિયા. ઉન્હોને રાજ્ય કો અપરાધ રહિત બનાના શરૂ કર દિયા. ઉનકે સુપ્રબંધ કા અચ્છા અસર હુઆ. રાજ્ય મેં પૂરી તરહ શાંતિ રહેને લગી. કિસી કો કિસી પ્રકાર કા ભય નહીં રહા. લોગ અપને ઘર કે દરવાજે ખુલે છોડકર બહાર જાને લગે. ચારો તરફ ન્યાયમંત્રી કે સુપ્રબંધ ઓર ન્યાય કી ધૂમ મચ ગઈ. ઇસ પ્રકાર શિશુપાલ કે ન્યાયમંત્રી બનતે હી રાજ્ય કી પરિસ્થિતિયા બદલ ગઈ. પ્રશ્ન 4, સમ્રાટ અશોક ક્યો ગદગદ હો ગયે? ઉત્તર, સમ્રાટ અશોકને શિશુપાલ કો ન્યાય કા અસલી રૂપ દિખાને કા અવસર દિયા. ઉન્હોને દેખા કે શિશુપાલ ન્યાય કી કસોટી પર ખરા ઉતરા થા. હત્યારે સમ્રાટ કે પ્રતિ ઉસને જરા ભી નરમ રૂખ નહીં અપનાયા. અપને ઉસને અપરાધી સમ્રાટ કો મૃત્યુદંડ દેને કી ઘોષણા કી. દંડ દેતે સમય શિશુપાલને જરા ભી હિચકિચાટ નહીં દિખાઈ. અપને સંપૂર્ણ સાહસપૂર્ણ ઓર નિષ્પક્ષ વ્યવહાર સે ઉસને સમ્રાટ કા દિલ જીત લિયા. ઇસ પ્રકાર ન્યાયમંત્રી કે રૂપ મેં શિશુપાલ કો સફળ હોતે દેખકર સમ્રાટ અશોક ગદગદ હો ગયા. પ્રશ્ન 5, ન્યાયમંત્રીને અપરાધી સમ્રાટ કે જીવન કી રક્ષા કિસ પ્રકાર કી? ઉત્તર, સમ્રાટ અશોકને એક રાજકર્મચારી કી હત્યા કી થી. ઇસ અપરાધ કે લીએ ન્યાયમંત્રીને ઉને મૃત્યુદંડ દેને કી ઘોષણા કી. પરંતુ અપરાધી ઓર કોઈ નહીં સ્વયં સમ્રાટ થે.
शास्त्रों में राजा को ईश्वर रूप माना गया है, इसलिए उसे केवल ईश्वर ही दंड दे सकता है। न्याय मंत्री ने सम्राट की जगह उनकी सोने की मूर्ति को फांसी पर लटकवा दिया। इस प्रकार न्याय मंत्री ने अपराधी सम्राट के जीवन की रक्षा की। प्रश्न 6, न्याय मंत्री निरुत्तर क्यों हो गए? उत्तर, शिशुपाल न्याय मंत्री की कसौटी पर खरे उतरे थे। सम्राट अशोक ऐसे व्यक्ति को पाकर गदगद हो गए। लोगों ने भी शिशुपाल का न्याय सुनकर उनकी जय जयकार की, परंतु शिशुपाल को लगा कि न्याय मंत्री की यह जिम्मेदारी उनसे नहीं संभली जाएगी। उन्होंने सम्राट से राजमुद्रा वापस लेने की प्रार्थना की, परंतु अशोक ने कहा कि उन्होंने अपने न्यायपूर्ण व्यवहार से उनकी आंखें खोल दी। यह जिम्मेदारी उनके सिवा और कोई नहीं उठा सकता। सम्राट के इस आग्रह को देखकर न्याय मंत्री निरुत्तर हो गए। प्रश्न 2, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 2-3 वाक्यों में लिखिए। पहला प्रश्न, परदेशी शिशुपाल की किस बात से सहमत नहीं हुआ? उत्तर, शिशुपाल ने परदेशी से कहा कि सम्राट अशोक के शासन में चारों तरफ अन्याय हो रहा है। शिशुपाल की इस बात से परदेशी सहमत नहीं हुआ। प्रश्न 2, सम्राट अशोक ने शिशुपाल को दरबार में क्यों बुलाया? उत्तर, सम्राट अशोक शिशुपाल को न्याय करने का अवसर देना चाहते थे। शिशुपाल को राज्य का न्याय मंत्री बनाने के लिए सम्राट अशोक ने उसे दरबार में बुलाया। प्रश्न 3, न्याय मंत्री ने अंत में क्या निर्णय दिया? उत्तर, न्याय मंत्री ने सम्राट को फांसी की सजा दी, परंतु उनके स्थान पर सोने की मूर्ति को फांसी पर लटका देने का आदेश दिया। प्रश्न 3, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 1-1 वाक्य में लिखिए। प्रश्न पहला, शिशुपाल ने अपने घर का दरवाजा क्यों खोल दिया? उत्तर, एक अतिथि को शाम के अंधेरे में आश्रय के लिए आया देखकर शिशुपाल ने अपने घर का दरवाजा खोल दिया। प्रश्न 2, शिशुपाल किस अवसर की तलाश में था? उत्तर, शिशुपाल सच्चा न्याय कैसा होता है यह दिखाने के अवसर की तलाश में था। प्रश्न 3, न्याय के विषय में शिशुपाल के क्या विचार थे? उत्तर, शिशुपाल मानता था कि न्याय ऐसा हो कि कोई अन्याय और अपराध करने का साहस न करे। प्रश्न 4, परदेशी कौन था? उसने दूसरे दिन क्या किया? उत्तर, परदेशी स्वयं सम्राट अशोक था। दूसरे दिन सुबह उठकर परदेशी ने शिशुपाल को धन्यवाद देकर उससे विदा ली। प्रश्न 5, सम्राट अशोक ने शिशुपाल को राजमुद्रा क्यों दी? उत्तर, सम्राट अशोक ने शिशुपाल को न्याय मंत्री के पद पर नियुक्ति के रूप में राजमुद्रा दी। प्रश्न 6, राज्य में न्याय के विषय में परिस्थितियां कैसे बदल गई? उत्तर, शिशुपाल के न्याय मंत्री बनते ही राज्य में पूरी तरह शांति रहने लगी। किसी को किसी प्रकार का भय नहीं रहा। प्रश्न 7, पहरेदार की हत्या होने पर शिशुपाल की स्थिति कैसी हो गई? उत्तर, पहरेदार की हत्या होने पर शिशुपाल की नींद उड़ गई और अपराधी का पता लगाने के लिए उन्होंने दिन रात एक कर दिए। प्रश्न 8, सम्राट ने पहरेदार को मारने का क्या कारण बताया? उत्तर, सम्राट ने पहरेदार को मारने का कारण बताते हुए कहा कि वह बहुत उद्दंड था। प्रश्न 9,
अपराधी का पता चलने पर शिशुपाल ने क्या किया? उत्तर, अपराधी का पता चलने पर शिशुपाल ने सम्राट अशोक को गिरफ्तार करने का आदेश दिया। प्रश्न 10, शिशु शास्त्रों ने राजा को क्या बताया है? उत्तर, शास्त्रों ने राजा को ईश्वर का रूप बताया है। प्रश्न 4, न्याय मंत्री के रूप में शिशुपाल को घोषित करते हुए सम्राट अशोक ने उसे राजमुद्रा दी, उसका अर्थ है अ, मैं आपसे प्रसन्न हूं, ब, आपके राज्य न्याय मंत्री होने की यह तनखा है, क, यह मेरी ओर से पुरस्कार, ड, यह तुम्हारे न्याय मंत्री होने की पहचान है। उत्तर, यह तुम्हारे न्याय मंत्री होने की पहचान है। प्रश्न 5, निम्नलिखित विधान कौन कहता है, क्यों? पहला, यह मेरा सौभाग्य है। उत्तर, यह विधान शिशुपाल अपने द्वार आए परदेशी युवक से कहता है, क्योंकि वह अतिथि का सत्कार करना अपना कर्तव्य समझता है। प्रश्न 2, दोष निकालना तो सुगम है, परंतु कुछ कर दिखाना कठिन है। उत्तर, यह वाक्य परदेशी युवक अथवा सम्राट अशोक शिशुपाल से कहता है, क्योंकि शिशुपाल उससे सम्राट अशोक के राज्य में हो रहे अन्याय की शिकायत करता है। प्रश्न 3, ब्राह्मण के लिए कुछ भी कठिन नहीं है, मैं न्याय का डंका बजाकर दिखा दूंगा। उत्तर, यह वाक्य शिशुपाल परदेशी युवक से कहता है, क्योंकि परदेशी युवक उससे राज्य में अपराध मुक्त करने का वचन लेना चाहता है। प्रश्न 4, तो तुम अपराध स्वीकार करते हो? उत्तर, यह वाक्य न्याय मंत्री शिशुपाल सम्राट अशोक से कहता है, क्योंकि उसने पहरेदार की हत्या की थी। प्रश्न 5, महाराज यह राष्ट्र मुद्रा वापस ले ले, मुझसे यह बोझ नहीं उठाया जाएगा। उत्तर, यह वाक्य न्याय मंत्री शिशुपाल सम्राट अशोक से कहता है, क्योंकि उसे लगता है कि वह न्याय मंत्री की जिम्मेदारी नहीं संभाल पाएगा। प्रश्न 6, सोचकर बताइए। प्रश्न 1, आप न्याय मंत्री होते तो क्या करते? उत्तर, मैं न्याय मंत्री होता तो वही करता जो शिशुपाल ने किया। प्रश्न 2, सम्राट अशोक की आंखें किस कारण खुल गई? उत्तर, सम्राट अशोक की आंखें खुल गई क्योंकि शिशुपाल ने उसे दिखा दिया कि सच्चा न्याय कैसा होता है। प्रश्न 3, शिशुपाल के साहस की सम्राट अशोक ने क्यों प्रशंसा की? उत्तर, शिशुपाल ने सम्राट अशोक को पहरेदार की हत्या का अपराधी बताया, उसने सम्राट को मृत्युदंड देने में जरा भी झिझक नहीं दिखाई। उसकी इस निष्पक्षता और निडरता के कारण सम्राट अशोक ने उसके साहस की प्रशंसा की। विभाग 1, गद्यलक्षी। 1, सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फर्स्ट, सम्राट के हाथों में खलजगिया पड़ गई, हथकड़ी। 2, शास्त्रों की ने राजा को खलजगिया के समान बताया है। उत्तर, ईश्वर। 3, महाराज यह खलजगिया वापस ले लीजिए, मुझसे यह बोझ नहीं उठाया जाएगा। उत्तर, राजमुद्रा। 4, खलजगिया देखकर सम्राट को छोड़ दिया जाए। उत्तर, चेतावनी। 5,
मैं आपको खजगिया करने का अवसर देना चाहता हूँ। न्याय। प्रश्न दो, निम्नलिखित विधान सही है या गलत, यह बताइए। उत्तर, न्याय की कसौटी पर खरा उतरना, ये सही है। दो, स्वयं राष्ट्र सम्राट की निरपराधी थे, गलत, क्योंकि स्वयं सम्राट ही अपराधी थे। तीन, शिशुपाल ने सम्राट से राष्ट्र मुद्रा वापस लेने की प्रार्थना की, सही। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य एक एक शब्दों में लिखिए। एक, परदेशी युवक कौन था? उत्तर, स्वयं सम्राट अशोक। प्रश्न दो, सम्राट अशोक ने किसे न्याय मंत्री बनाया? उत्तर, शिशुपाल को। प्रश्न तीन, सम्राट अशोक ने किसकी हत्या की? उत्तर, पहरेदार की। प्रश्न चार, न्याय मंत्री ने सम्राट को क्या सजा दी? उत्तर, फांसी की। प्रश्न चार, सही वाक्य चुनकर निम्नलिखित विधान पूर्ण कीजिए। पहला, अवसर मिले तो दिखा दुखी, अ, मंत्री कैसा होता है, ब, अपराधी को कैसे पकड़ा जाए, क, न्याय किसे कहते हैं? तो जवाब आएगा क, न्याय किसे कहते हैं। दूसरा, शिशुपाल की नींद उड़ गई क्योंकि अ, किसी ने उन्हें जान से मारने की धमकी दी थी, ब, एक पहरेदार की हत्या हो गई थी, क, महाराज की ओर से उन्हें शीघ्र हाजिर होने का आदेश मिला था। उत्तर, ब, एक पहरेदार की हत्या हो गई थी। तीन, राजा को ईश्वर ही दंड दे सकता है क्योंकि अ, लोग उसे ईश्वर मानते हैं, ब, शास्त्रों ने उसे ईश्वर का रूप माना है, क, न्याय मंत्री को उसका सेवक है। उत्तर, ब, शास्त्रों ने उसे ईश्वर का रूप माना है। चार, महाराज यह राजमुद्रा वापस ले ले क्योंकि अ, मैं यह बोझ उठा न सकूंगा, ब, मैं उसकी रक्षा न कर सकूंगा, क, मैं उस अब बूढ़ा हो चुका हूं। उत्तर, मैं यह बोझ उठा न सकूंगा। प्रश्न पांच, निम्नलिखित प्रश्नों के साथ दिए गए विकल्प की सही विकल्प चुनकर उत्तर दीजिए। एक, शिशुपाल के घर का दरवाजा खटखटाने वाला कौन था? ए, भिखारी, बी, व्यापारी, सी, परदेशी, डी, पहरेदार। उत्तर आएगा सी, परदेशी। दो, परदेशी को क्या काटना था? ए, दिन, बी, समय, सी, दोपहर, डी, रात। उत्तर आएगा डी, रात। प्रश्न तीन, कुछ करके दिखाना कैसा है? ए, सरल, बी, कठिन, सी, असंभव, डी, संभव। बी, कठिन। प्रश्न चार, कुछ दिनों के बाद शिशुपाल के घर कौन आया? ए, नवयुवक, बी, सिपाही, सी, पहरेदार, डी, ब्राह्मण। बी, पहरेदार, सिपाही, सॉरी। फाइव, शिशुपाल किसका डंका बजा देगा? ए, ईमान का, बी, सत्य का, सी, न्याय का, डी, बुद्धि का। उत्तर आएगा न्याय का। प्रश्न छह, सम्राट ने शिशुपाल को क्या पहना दी? ए, टोपी, बी, अंगूठी, सी, कमीज, डी, पकड़ी। उत्तर आएगा बी, अंगूठी। प्रश्न सात, सम्राट अशोक को क्या देना चाहते थे? ए, पुरस्कार, बी, सिंहासन, सी, न्याय का अवसर, डी, पद। उत्तर सी, न्याय का अवसर। आठ, पहरेदार का त्योहार कौन था?
पहरेदार का हत्यारा कौन था? ए सम्राट अशोक, बी ब्राह्मण, सी नवयुवक, डी न्याय प्रेमी। उत्तर ए सम्राट अशोक। नौ मरने वाला पहरेदार कैसा था? ए सतर्क, बी डरपोक, सी उदंड, डी अपराधी। उत्तर आएगा उदंड। प्रश्न 10, क्या देखकर सम्राट को छोड़ दिया जाए? ए चेतावनी, बी शिक्षा, सी दंड, डी उपदेश। उत्तर ए चेतावनी। विभाग बी व्याकरण लक्षी प्रश्न। प्रश्न एक, निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। एक अवस्था, तो उत्तर रहेगा दशा। दो अतिथि, तो उत्तर रहेगा मेहमान। सी सुगम, उत्तर रहेगा सरल। चार कठिन, उत्तर रहेगा मुश्किल। पांच उदंड, तो उत्तर रहेगा अविवेकी। छह हैरान, उत्तर रहेगा चकित। सात निस्तब्धता, उत्तर रहेगा शांति। आठ निरुत्तर, उत्तर आएगा खामोश। प्रश्न दो निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द लिखिए। एक परदेशी, तो स्वदेशी। दो आदर, तो अनादर। तीन अपराध, तो निरपराधी। चार सुप्रबंध, तो कृपतबंध। पांच गिरफ्तार, तो रिहा। छह स्वीकार, तो अस्वीकार। सात आरंभ, तो अंत। आठ उदन, तो विनम्र। प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रत्येक वाक्यों में से विशेषण पहचान कर लिखिए। एक उसने अपराधी सम्राट को मृत्युदंड देने की घोषणा की। उत्तर अपराधी। दो न्याय मंत्री राज्य की आंतरिक व्यवस्था ठीक करना चाहता था। उत्तर आंतरिक। थ्री न्याय मंत्री की न्याय देने की प्रक्रिया प्रशंसनीय थी। उत्तर प्रशंसनीय। चार शिशुपाल के निर्भय होकर न्याय किया, निर्भय। पांच सम्राट के प्रति उसने जरा भी नरम रुख नहीं अपनाया। उत्तर नरम। प्रश्न चार, निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य में से कृतवाचक संज्ञा पढ़कर लिखिए। पहला सम्राट ने पहरेदार को मारने का कारण बताया। उत्तर पहरेदार। दो न्याय मंत्री शिशुपाल सम्राट अशोक का सेवक था। उत्तर सेवक। तीन मंत्री महोदय स्वयं निर्णायक नहीं हो सकते। उत्तर निर्णायक। चार वह सम्राट के सामान्य राजमुद्रा वापस लेने के लिए प्रार्थी बनकर खड़ा था। उत्तर प्रार्थी। पांच उसने मूर्तिकार को बुलाकर सोने की मूर्ति बनवाई। उत्तर मूर्तिकार। प्रश्न पांच, निम्नलिखित शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए। एक शासन की निराशा। उत्तर राजमुद्रा। दो जिसकी आने की तिथि निश्चित नहीं है वह अतिथि। तीन अच्छी तरह से किया हुआ। उत्तर स्वमुचित। चार अच्छी व्यवस्था। उत्तर सुप्रबंध। प्रश्न छह, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। एक डंका बजाना, अर्थ सुप्रसिद्ध होना। वाक्य नए पुलिस कमिश्नर ने कुछ ही दिनों में राज्य में अपनी कर्तव्य निष्ठा का डंका बजा दिया। दो सहम रखना, अर्थ भयभीत हो जाना। वाक्य अपने घर पर पुलिस को
पुलिस को आई देखकर मैं सहम गया। 3, कलेजा धड़कना। उत्तर, अर्थ, चिंतित होना। उत्तर, वाक्यों में गालियों की आवाज सुनकर चौधरी, पड़ोस में गालियों की आवाज सुनकर चौधरी का कलेजा धड़कने लगा। 4, धूम मचना। अर्थ, सुप्रसिद्ध हो जाना। वाक्य, संगीत इतना मधुर था कि नौशाद के नाम की धूम मच गई। 5, नींद उड़ जाना। अर्थ, बहुत चिंतित होना। वाक्य, पुलिस के आने की खबर सुनकर सेठ जी की नींद उड़ गई। 6, रात दिन एक करना। अर्थ, कड़ी मेहनत करना। वाक्य, परीक्षा में सफल होने के लिए उसने रात दिन एक कर दिए। 7, आश्चर्य का ठिकाना न रहना। अर्थ, बहुत आश्चर्य होना। वाक्य, छोटे लड़के को संस्कृत के श्लोक बोलते देखकर मेरे आश्चर्य का ठिकाना न रहा। 8, होठ काटना। उत्तर, शोक प्रकट करना। वाक्य, अपने सामने मुनीम जी को गुस्सा प्रकट करते देखकर सेठ जी होठ काट कर रह गए। 9, सिर झुकाना। अर्थ, लज्जित होना। वाक्य, सबूत पेश करने पर अपराधी ने सिर झुका लिया। 10, गदगद होना। अर्थ, भाव विभोर होना। वाक्य, बेटे को प्रथम पुरस्कार मिलने पर पिता का हृदय गदगद हो गया। 11, आंख खोल लेना। अर्थ, सही परिस्थिति समझना अथवा सच्चाई का ज्ञान करा देना। वाक्य, संत ने अपने प्रवचन से लोगों की आंखें खोल दी। प्रश्न 7, निम्नलिखित शब्दों के उपसंग पहचान कीजिए। नीचे देखते हैं। 1, अतिथि, तो संधि हम लोग छोड़ते हैं उसमें, अ प्लस तिथि। 2, स्वागत, शु प्लस आगत। 3, असाधारण, तो अ प्लस साधारण। 4, निपक्ष, तो निस प्लस अफ, निस प्लस पक्ष। 5, अन्याय, तो अ प्लस न्याय। 6, सुबसिबी, खुश नसीबी, तो उत्तर रहेगा खुश प्लस नसीबी। 7, सुप्रबंध, उत्तर रहेगा सु प्लस प्रबंध। 8, समुचित, उत्तर रहेगा सम प्लस उचित। 9, सुप्रसिद्ध, उत्तर रहेगा सु प्लस प्रसिद्ध। 10, प्रसिद्ध, उत्तर रहेगा प्र प्लस स्थित। 11, उपस्थित, उत्तर रहेगा उप प्लस स्थित। 12, अविवेक, उत्तर रहेगा अ प्लस विवेक। 13, पर देश, उत्तर रहेगा पर प्लस देश। 14, निस्तब्ध, उत्तर रहेगा नी प्लस स्तब्ध। 15, सुगम, तो सु प्लस गम। 16, परदेशी, तो पर प्लस देशी। 17, निरपराध, उत्तर रहेगा निह प्लस अपराध। 18, अस्वीकार, उत्तर रहेगा अ प्लस स्वीकार। 19, विनम्र, तो वी प्लस नम्र। 20, निर्भय, तो निह प्लस भय। प्रश्न 8, निम्नलिखित शब्दों के प्रत्यय पहचान कर लिखिए। 1,
अपराधी, तो अपराध प्लस ई। दो, पहरेदार, उत्तर पहरा प्लस दार। तीन, निपक्षता, तो निपक्ष प्लस ता। चार, शिशुपाल, तो शिशु प्लस पाल। पांच, खुश नशीबी, तो खुश नशीब प्लस ई। छ, जिम्मेदारी, तो जिम्मेदार प्लस ई अथवा तो जिम्मा प्लस दारी। सात, अविवेकी, उत्तर अविवेक प्लस ई। एट, निडरता, तो निडर प्लस ता। नौ, प्रशंसनीय, तो प्रशंसा प्लस इस। दस, आंतरिक, तो अंतर प्लस एक। ग्यारह, मूर्तिकार, तो मूर्ति प्लस कार। बारह, प्रार्थी, तो प्रार्थ प्लस ई। जो तुमने अमारो आ वीडियो पसंद आयो हो तो अमारा वीडियो ने लाइक करो, शेयर करो और अमारी आ चैनल सीडी एजुकेशन ने सब्सक्राइब करी तेना बेल आइकन ऊपर क्लिक करवानो न भूलशो। ने आवाज वीडियोस जो तुम्हारे रोज जोता हो तो अमारी आ कमेंट बॉक्स ने अंदर जरूर थी कमेंट करशो, जेथी अमने खबर पड़े कि तुम्हारे क्या प्रकार ना वीडियोस जोईए छे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।